नमस्कार दोस्तों कहते हैं जहाँ सुनसान जगह होती है, सन्नाटा और अंधेरी रात अपनी चरम सीमा पर होती है, तो उसमें भूत प्रेत की शक्तियाँ बढ़ जाती है। आज की कहानी राजस्थान के जैसलमेर जिले की है। राजस्थान के मशहूर जिले जैसलमेर वैसे तो कई सारी किस्से कहानियाँ विख्यात है, लेकिन आज की कहानी है नितेश और उसके दोस्त शुभम की, जो बेहद करीबी दोस्त थे। कहते हैं इस घटना का मिलन सन 1980 में हुआ था, जब गाड़ी बस साधनों का कहीं ज़्यादा प्रचलन नहीं था। ये उस समय की बात है जब लोग खेतों में कृषि करने के लिए निकलते थे। नितेश और उसका दोस्त शुभम, जिनका खेत एकदम करीबी पड़ता था, वो एक साथ ही खेत में जाया करता था। परंतु घर लौटते वक्त उन्हें शाम हो जाती थी। लेकिन एक शाम तो कुछ ऐसा हुआ जिसके बाद उनकी जिंदगी का उजाला ही छीन लिया। रात के समय अपने घर पर आना उन दोनों की आदत सी थी। घर आते समय दोनों के हाथ पैर दर्द करने लगते, दोनों के संपूर्ण हिम्मतें टूट जाते, दोनों के शरीर में जैसे भारी वजन रख दिया हो। उनका पूरा शरीर टूट जाता था, या फिर यूं कहें कि खेत में काम करने के कारण थकावट महसूस होने लगती। लेकिन हंसी मजाक में रास्ता काटते काटते घर कब लौट जाते थे ये पता ही नहीं चलता। घर से खेत की दूरी ज़्यादा तो नहीं थी, लेकिन थके हुए आदमी के लिए तो कोसों दूर थे। यही रास्ता काटते काटते दोनों दोस्त की कभी कभार हंसी मजाक करने के लिए कोई ना कोई जरिया तो मिल ही जाती। बुधवार की शाम जब दोनों अपने खेत से वापस निकलने वाले थे, तो खेत में लाइट आ गई, जिस वजह से उन्हें अब कुछ देर के लिए और खेत में ही रुकना पड़ा, क्योंकि खेत में बोई गई फसलों को ठीक से पानी देना और साथ ही पानी के नल को संभालना ये उनका पहला काम भी था। कुछ देर तक तो दोनों दोस्त ने अपने अपने खेत में नलों को संभालना शुरू कर दिया। इसी दौरान रात के तकरीबन 7:30 बजने को आए। लेकिन उसके बाद नितेश के दोस्त शुभम ने घर चलने का निश्चय किया। यहाँ से घर की दूरी तकरीबन 3 किलोमीटर के थे। थका हुआ शुभम भी बुरी तरह से हताश था, लेकिन जैसे तैसे अपने लड़खड़ाते कदमों के साथ वो आगे बढ़ने लगा। शुभम और नितेश आज आपस में बात करने के मूड में नहीं था, और इसी दौरान शुभम ने कहा, अरे यार, आज मेरा तो सर दर्द कर रहा है, पता नहीं क्या होगा घर जाने के बाद, और साथ ही घर वालों से भी माथा पच्ची होगी, क्योंकि हमें काफ़ी देर हो गया। यार ये क्या ज़िंदगी हो गई हमारी। इस बात पर नितेश हंसते बोला, अरे यार, अभी तो तेरी शादी भी नहीं हुई और इससे पहले ही तू इतना डरता है, तो फिर क्या होगा तेरे साथ। फिर क्या था, दोनों ने गप्पे लड़ाना चालू कर दिया। आपस में यूं गप्पे लड़ाते हुए वो आगे बढ़ ही रहे थे कि उन्हें वो सुनसान इलाके में एक छोटा सा कुत्ते का बच्चा दिखा, जो हल्की हल्की आवाज में बहुत कमर तरस रहा था। शुभम को उस कुत्ते पर दया आ गई। उसने तुरंत उसे पकड़ लिया और अपनी गोद में बैठा लिया। शुभम उसे अपने घर ले जाना चाहता था, क्योंकि वो उसे बड़ा ही प्यारा लगा, और उस कुत्ते की मोटी मोटी आंख और उसके चलने फिरने का अंदाज शुभम को बड़ा ही मस्त लगा, जिस कारण वो उसे अपने घर लेकर जाना चाहता था। कुत्ते का वजन थोड़ा ज़्यादा था। कुछ दूर चलने के बाद शुभम को एहसास हुआ कि उस कुत्ते के अंदर वजन तो बढ़ता ही जा रहा था। फिर जब शुभम ने उस कुत्ते के पैरों की तरफ दिखा, तो उसके पैरों तले जमीन खिसक गई। दरअसल शुभम ने देखा कि अब उस कुत्ते के पांव जमीन से टकरा रहे थे। शुभम को पता चल चुका था कि ये कोई नॉर्मल कुत्ता नहीं, बल्कि किसी शैतानी शक्ति का अंश है। उसने उस कुत्ते को बगल वाली झाड़ियों में फेंक दिया, तो उसे पीछे से आवाज आई, तू बहुत गलत किया है, आज तो जिंदा नहीं बचेगा। लेकिन शुभम ने एक बार भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। लेकिन कहते हैं ना, काली शक्तियाँ जब एक इंसान का पीछा नहीं छोड़ता, तब तक वो अपने बदले को पूरा नहीं कर लेती। लेकिन ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं था।
जिसके कारण वो आत्मा शुभम के पीछे पड़ गई। शुभम बिना पीछे देखे लगातार आगे चलता रहा। थकावट के मारे वो भाग भी नहीं पा रहा था और एक तरफ डर सता रहा था। एक बार के लिए जब शुभम पीछे पलटा तो उसने देखा कि नितिन के साथ साथ वो बड़ा सा कुत्ता भी उसके पीछे पीछे भाग रहा था, जो उसकी मौत का संकेत था। यही भागते भागते थोड़ी दूर आगे पहुंचने के बाद उन्हें एक छोटी सी गली दिखी। इस पगडंडी से उनका रास्ता गांव तक पहुंचता था, जो बहुत ही आसान रास्ता था। लेकिन इस रास्ते पर भी उन्हें कुछ दुविधाओं से सामना करना पड़ सकता था। गांव के लोगों की माने तो इस रास्ते पर कुछ असामान्य शक्ति निवास करता है, लेकिन पहले से उन दोनों के पीछे एक शैतानी कुत्ता पड़ा था, जो किसी भी वक्त उन्हें हानि पहुंचा सकता था। लगातार दौड़ने की वजह से उन दोनों की सांसें लगभग फूल चुके थे। जंगली पौधों के बगल में एक छोटा सा मैदान बना हुआ था। बैठने के लिए वो वहाँ का सबसे अहम स्थान था। दोनों दोस्त थक हार कर उस मैदान के पीछे से छोटे से हिस्से में बैठ गई। गर्मी ने उन दोनों का शरीर जमने सा लगा था। पता नहीं अब उन्हें कौन सा स्टेप उठाना चाहिए। वो भी नहीं जानते थे कि करे तो करे क्या। बस कुछ देर के लिए वो आराम करना चाहते थे। तकरीबन 7 से 8 मिनट के बीच दोनों दोस्त यूं ही बैठे रहे, लेकिन बाद में जब उन्हें एहसास हुआ कि खतरा टल चुका है तो वापस उठते हुए वो रास्ते पर पहुंच गए। उस रास्ते पर पहुंचते ही एक बार फिर उनके शरीर में सनसनी सी मच गई। यह कुछ तो गड़बड़ी थी, जिस कारण उनका शरीर काम करना बंद कर रहा था। कुछ तो ऐसा था जो बड़ा ही रहस्यमय था। भय के मारे शुभम ने अपने चारों तरफ देखा कि कहीं वो शैतानी कुत्ता मौजूद तो नहीं है, लेकिन रास्ता एकदम साफ था। तो उन्हें घर जाने के लिए अब देरी नहीं करनी चाहिए थी। शुभम और नितेश ने ज़्यादा वक्त निकलवाया और वो तुरंत चल पड़े। उन दोनों को ये बात अच्छे से मालूम थी कि इस रास्ते में उनके साथ जरूर कोई गड़बड़ी हो सकती है, जिस वजह से दोनों ने एक दूसरे का हाथ पकड़ लिया और एक अच्छी रफ्तार बनाकर वो आगे की तरफ चलते रहे। लगभग 100 फीट आगे जाने के बाद उनके करीब से कोई चीज़ बेहद तेज रफ्तार के साथ गुजर गई। इस चीज़ की रफ्तार इतनी ज़्यादा थी कि एक पल के लिए भी शुभम और नितिन इनका अंदाजा नहीं लगा पाए। वो बहुत चकित होकर देखते रहे कि आखिर यह हुआ तो हुआ क्या। सामने की तरफ से आवाज आई, वहाँ पर कुछ दिखाई नहीं देगा, इधर देखो। जब दोनों की दृष्टि बीच रास्ते पर पड़ी तो एक सड़े हुए मांस वाला इंसान, जिसके खोपड़ी में कीड़े लगे हुए थे और उसके खोपड़ी के अंदर से निकलने वाले बदबू इतनी भयानक थी कि कुछ देर के लिए उन्हें नर्क जैसा एहसास हुआ। सामने की तरफ से उस हैवान को खड़ा देखकर उन दोनों ने अपनी दिशा को चेंज कर लिया। उन्हें पता था कि इस रास्ते पर उनके सामने कुछ अतृप्त आत्माएं जरूर आएंगी, जिनका मुकाबला करना उनकी बस की बात नहीं है। कहते हैं जब अतृप्त आत्माओं की शक्तियाँ ज़्यादा बढ़ने लगती है तो उनका मुकाबला करना आम आदमी के लिए शोभा नहीं देता। इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ। दोनों दोस्त ने पहले की तरफ एक दूसरे का हाथ पकड़ लिया और रास्ते पर चलने लगे। तेज तेज हवाओं ने एक बार फिर उनके रास्ते में विघ्न डालना शुरू कर दिया, लेकिन इस बार उनके बढ़ते कदम एक पल के लिए भी नहीं रुका। या तो आज उनकी मौत होगी या फिर आज वो इस शैतानी शक्ति को हरा कर अपने घर लौट जाएंगे। शुभम और नितिन एक बार फिर उस रास्ते पर पहुंच गए जहां पर एक सड़क बनी हुई थी, लेकिन उस सड़क के अगल बगल में सोम मसान खड़े पेड़ पौधे नजर आ रहे थे। उन पेड़ों के नीचे निकलने वाली सरसराती हवा झोंके से वहाँ का सन्नाटा तो टूट रहा था, लेकिन उस खामोशी का अटूट संबंध अभी तक जिंदा था जो दोनों के सर पर सवार था। अचानक ही शुभम का पैर उस सड़क पर थम गया। उसने अपनी पूरी ताकत लगाई, लेकिन उसका पैर उठ ही नहीं पा रहा था। ऐसा लग रहा था मानो सड़क ने उसका पैर अपनी तरफ खींच लिया हो। शुभम के साथ साथ नितिन भी
उसके पाँव को हिलाने की कोशिश करने लगा, लेकिन वो नाकाम रहा। एक बार फिर पेड़ के शाखा से उछलता हुआ एक जानवर उनके सामने आ टपका। इस बार ना ही तो ये कोई कुत्ता था और ना ही कोई भेड़िया। ये तो कुछ अजीब सा था, जिसके बड़े बड़े नाखून बंदर जैसा स्वभाव दिख रहे थे, लेकिन ये तो बंदर भी नहीं था। इसके हरकतों से भले ही वो एक बंदर जैसा लग रहा था, लेकिन कुछ अलग ही चीज थी। जब उसने अपना मुंह खोला तो उसका जबड़ा फटा हुआ था और धीरे धीरे उसका भी रूप किसी कुत्ते में तब्दील होने लगा। अब उन दोनों दोस्त के समझते ज्यादा वक्त नहीं लगा कि ये वही कुत्ता है जिसको अच्छा समझकर उन्होंने अपने साथ ले लिया था, और बाद में इसने अपनी हकीकत बयां की थी। कुछ पल और बीते होंगे कि तभी उस कुत्ते ने अपने आकार को बड़ा करना शुरू कर दिया। इस बार का नज़ारा एक बार फिर उनके सामने यानी कि सड़क के बीचों बीच था। दोनों ने अपने कदमों को पीछे हटाना बिल्कुल भी सही नहीं समझा, क्योंकि पीछे हटने का मतलब था अपनी मौत को दावत देना। चुपचाप बिना किसी भय किए दोनों दोस्त एक दूसरे का हाथ कस के पकड़कर आगे की तरफ बढ़ने लगा। अब शुभम का पैर भी नॉर्मल हो चुका था, जो कुछ समय पहले उस सड़क पर थम गया था। अपने आप उस सड़क के अंदर कुछ अजीबोगरीब हरकत जन्म ले रही थी, लेकिन क़यामत से भरे उस रास्ते पर रुकना अब दोनों के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं था। दुम दबाकर दोनों ने एक बार फिर वहां से भागना शुरू कर दिया। थकावट तो थी, लेकिन हाथ और पैर अभी भी भागने पर मजबूर थे। तकरीबन 10 मिनट तक भागने के बाद वो गांव के सबसे पहले वाले घर के पास पहुंच गए, जहां उन्हें वही कुत्ता दिखा। और उस कुत्ते को देखते ही उन दोनों के शरीर में एक बार फिर खलबली मच गई, लेकिन हिम्मत नहीं हारी और किसी तरह वहां से निकलते हुए वो अपने घर तक पहुंचे। दोनों डरते हाँफते अपने घर वालों के सामने प्रस्तुत हुए और सारी घटना के बारे में बताया। तब उन्हें पता चला कि असल में जो कुत्ता उन्हें दिखाई दे रहा था वो उन्हें लालच देकर उनको मारना चाहता था, लेकिन सही समय पर उनकी बढ़ती आकृति से तुम लोग ये समझ गए कि यह कोई कुत्ता नहीं बल्कि कोई आत्मा है। दोस्तों, उस दिन की घटना ने उन दोनों को पूरी तरह से झंझर कर रख दिया। उस दिन के बाद से वो अपने घर आने में कभी भी देरी नहीं करती। खैर, आज तो उनकी उम्र लगभग 60 साल हो चुका है और वो अपनी ज़िंदगी ठीक ठाक जी रही है। तो दोस्तों, इस कहानी में बस इतना ही। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट में बताना। कहानी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक एंड चैनल पर सब्सक्राइब जरूर से कर देना। मिलते हैं अगली कहानी में।